हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सभी ठीक होंगे। मैं आज आपके लिए यूनिक रेसिपी लेकर आई हूँ। चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। मैंने यहाँ पर 1 कप काजू लिया है और मैं यहाँ पर 1 कप ऐड करूँगी चीनी। 1 कप काजू के लिए 1 कप चीनी इनफ रहेगी। अब इसको हमें पीस लेना है, इसका फ़ाइन पाउडर बनाकर रख लेना है। अब हमने यहाँ पर अच्छे से पीस लिया है और इतनी यूनिक सी ये रेसिपी है, पर आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं कुछ पान के पत्ते और इन पान के पत्तों को मैं कैंची से कट करके इसमें डाल दूँगी और इसका भी हमें अच्छे से पेस्ट बना लेना है। थोड़ा थोड़ा हम पानी करके इसमें डालेंगे और इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, अब हमने यहाँ पर इसको जो पेस्ट है कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर दिया है और इसको हमें धीमी आंच पे आँच को हमें तेज़ नहीं करना है, धीमी आंच पर हमें इसको पकाना है और इसको हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। अगर हम नहीं चलाएंगे तो जो हमारे काजू है ना वो जल जाएंगे, क्योंकि काजू बहुत जल्दी जलता है। इसलिए हमें यहाँ पर चलाते रहना है कंटिन्यू। और इसमें मैंने 1 कप के करीब यहाँ ऐड किया है नारियल का बुरादा, जिसे बोलते हैं कोकोनट पाउडर भी बोलते हैं, डिसिकेटेड कोकोनट भी आप बोलते हैं। तो वो मैंने यहाँ पर 1 कप ऐड किया है और आधा कप मैं और ऐड करूँगी यहाँ पर। और इसको हमें चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। जब तक भूनना है तब तक ये कढ़ाई ना छोड़ दे और अच्छे से इस बैटर बन के हमारा ये तैयार हो जाएगा। देखिए थोड़ा धीरे धीरे यहाँ पर हमारा ये जो बैटर है वो कढ़ाई छोड़ रहा है। इसी तरह से हमें यहाँ पर चलाते हुए अच्छे से भूनना है। अब मैं यहाँ पर ऐड करूँगी थोड़ा सा कलर ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप स्किप भी कर सकते हैं। इसका जो पान का फ्लेवर है ना वो काफ़ी अच्छा लगता है इसमें। और आप समझ ही गए होंगे कि मैं यहाँ पर पान फ्लेवर मोदक बनाने जा रही हूँ। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू बादाम, और यहाँ पर मैंने सौंफ डाला है। बिल्कुल जो मीठा पान होता है ना उसका इसमें फ्लेवर मिलेगा। और मैंने यहाँ पर बड़ा 2 चम्मच सौंफ डाला है और यहाँ पर मैंने कुछ इलायची डाली है, आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और मैंने थोड़ी सी यहाँ पर किशमिश भी ऐड किया, इलायची का पाउडर ऐड किया है। और ये टूटी फूटी भी आप डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं थी तो मैंने चेरी यहाँ पर यूज़ की है। मीठे में 2 चम्मच जो चीनी को मैंने पीस के यहाँ पर ऐड कर दिया है और आधा कप मैंने डाला है मिल्क पाउडर। अब इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये घर की दूध की मलाई थी, वो मैंने यहाँ पर वो मिक्स कर दी। अगर आपके पास गुलकंद है, इसकी जगह आप गुलकंद भी ऐड कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पर हल्का सा दूध डाला है और इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम मोदक बनाएंगे। यहाँ पर मोदक मोल्ड मैंने यहाँ पर ले लिया, ये हर जगह आजकल ईज़िली अवेलेबल हो जाते हैं। अब इसको हमें अच्छे से फैलाना है। और ये जो हमने स्टफिंग बना के रखी है ना, इसका जो फ्लेवर है ना बहुत टेस्टी, आप ऐसे भी खा सकते हैं और ऐसे भी आपको अगर सिंपल बनाना चाहें बिना स्टफिंग के तो वो भी आप बना सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ये स्टफिंग रख कर इसमें अंदर इस तरह, मैंने 2 तरह से मैं आपको बना कर दिखाऊँगी। काफ़ी इजी रेसिपी है, बहुत ही यूनिक रेसिपी है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आजकल पापा के भूख के लिए इसको ज़रूर एक बार बनाइएगा, काफ़ी टेस्टी लगते हैं। सभी ने बहुत तारीफ़ की थी इस प्रसाद को लेकर, बोले कि काफ़ी टेस्टी है, बहुत ही यूनिक सा टेस्ट है, बहुत ही मज़ा आया इसे। मैंने यहाँ पर थोड़े से केसर रख लिए हैं, आप चाहें तो टूटी फूटी हो आपके पास वो रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर केसर के धागे रखे हैं। अब इसको हम धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके चारों तरफ फैलाएंगे और बीच में रखेंगे स्पेस और अच्छे से हम इसको दबा दबा कर हम इसको अच्छे से फिल करेंगे। फिर बीच में थोड़ा स्पेस रखेंगे, इसको जो स्टफिंग हमने बनाई है उसको अंदर डालेंगे। फिर उसके बाद थोड़ा सा और ये जो हमने बैटर बना के रखा है वो हम इसमें अच्छे से फिल करके लगा देंगे। अब ये देखिए कितने अच्छे बनकर ये तैयार हुए हैं। बहुत ही जो ये साइड का है वो हमें हटा देना, बहुत ही अच्छे बनते हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर करना
ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलिएगा। चलते हैं अब बाबा का भोग लगाने के लिए। मेरी रेसिपी अच्छी लगी उसे लाइक कीजिएगा और मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक के लिए गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया। अब मैं यहाँ पर गणेश जी का भोग लगाऊंगी, थोड़ी आरती करेंगे। मैंने अपने घर पे गणेश जी बैठाए हुए हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय।